आज मैं करने वाली हूँ नायका से मंगवाए हुए मेरे पार्सल की अनबॉक्सिंग। मैंने ऑर्डर किया था एम कैफीन का ग्रीन टी फेस सिरम। ये फेस सिरम के साथ 2 मिनी चीज़ें फ्री आई थी। फर्स्ट है एम कैफीन कॉफ़ी फेस स्क्रब एंड सेकंड है एम कैफीन कॉफ़ी फेस वॉश। नेक्स्ट मैंने ऑर्डर किया था नायका का इंस्टा ब्लर ऑरेंज कंसीलर। आप लोगों को मेरी अनबॉक्सिंग कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।